अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप ऑडियो की जो प्रॉब्लम आती है आप उसको कैसे फ़िक्स कर सकते हैं, और वो भी बहुत ही आसानी से। कोई भी आपको ड्राइवर इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। तो चलें, इससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए। तो सबसे पहले ये देखिए, ये ऑप्शन शो हो रहा है। और सबसे पहले आपको माय कंप्यूटर में जाना है। कंप्यूटर में सेकंड ऑप्शन आएगा मैनेज पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके पास एक ऐसी विंडो ओपन हो जाए। ऐसी विंडो ओपन होगी, उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, उसके बाद सिंपली आपको क्लिक करना है सर्विसेज एंड एप्लीकेशन पे। क्लिक करने के बाद आपको सर्विसेज पे क्लिक करना है, डबल क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको नीचे आना है, नीचे और ये देखिए आपको इसमें से विंडोज़ ऑडियो पर क्लिक करना है। विंडोज़ ऑडियो पर क्लिक करने के बाद आपको ये ऑप्शन यहाँ पे इसके लेफ़्ट साइड पर एक ऑप्शन आएगा, ये देखिए स्टार्ट। तो आपने सिंपली इस पर क्लिक करना है, स्टार्ट पे क्लिक करना है। और ये देखिए ये लोड हो रहा है। और ये देखिए मेरे जो स्पीकर की प्रॉब्लम है वो सेट हो चुकी है। तो जिनको ये वीडियो पसंद आई हो, प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि हमारे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अल्लाह हाफिज़।